चलिए अभी इस ऑपरेशन को शुरू करते हैं। इसकी नाक की हड्डी ज़्यादा बढ़ चुकी है, इसको सांस लेने में तकलीफ है। सबसे पहले नीचे के हिस्से को कट करके हड्डी को देखेंगे। ये हिस्सा काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है, तो हम डॉक्टर्स इसको अच्छे से कम कर लेंगे। इसी तरह शेपिंग करने के बाद उधर आप अपने माँ बाप से प्यार करते हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। इसी तरह इस चमड़ी को नीचे लेके सुलाई कर देंगे और ये सांस लेने में तकलीफ खत्म।